सर्दियों में सर्विस स्टेशन का सीज़न होता है। सर्दियों में लोग ना घरों में नहीं धोते। ये गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने और मैंने हाई कोर्ट की तरफ से ऑर्डर है कि किसी भी सर्विस स्टेशन पे रिसाइकलिंग प्लांट के बगैर हम गाड़ी वॉश नहीं करेंगे और उनको हम सील करेंगे और जुर्माने करेंगे। वो गवर्नमेंट ने पाबंदी तो लगाई है, 10,000 रुपये फाइन भी रखा है, लेकिन अभी भी लोग गराजों में गाड़ियाँ खड़ी करके ना धो लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। एक्सप्रेस न्यूज़ से मैं आसिफ महमूद। पानी का मसला इस वक्त संगीन सूरत हाल इख्तियार करता जा रहा है। हुकूमती अदारों के मुताबिक खुश्क साली के ख़तरात बढ़ते जा रहे हैं। अदारा तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात पंजाब ने लाहौर समेत सूबे भर में नए कार वाश स्टेशन बनाने पर पाबंदी आयद कर दी है। जिन लोगों के पास गाड़ियाँ मौजूद हैं, मोटरसाइकिल हो, बड़ी गाड़ी हो, छोटी गाड़ी हो, वो कम अज़ कम महीने में 1-2 बार अपनी गाड़ी को वाश ज़रूर करवाते हैं। अपने घर में गाड़ी वाश करें या कार स्टेशन पर लेकर जाएं, उन्हें इसकी ज़रूर पड़ती है। एक कार वाश स्टेशन पर गाड़ी वाश करने पर कितना पानी इस्तेमाल होता है और क्या तरीक़ेकार इख्तियार किया जाता है, आज हम ये जानने की कोशिश करते हैं। अदारा तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात के मुताबिक पंजाब में कार वाशिंग स्टेशनों की तादाद 3,525, जबकि लाहौर में इनकी तादाद 450 है। सर्दियों में सर्विस स्टेशन का सीज़न होता है। सर्दियों में लोग ना घरों में नहीं धोते। वो गवर्नमेंट ने पाबंदी तो लगाई है, 10,000 रुपये फाइन भी रखा है, लेकिन अभी भी लोग गराजों में गाड़ियाँ खड़ी करके ना धो लेते हैं, बचत करते हैं। ठीक है, तो सर्दियों में पानी ठंडा होता है, ड्राइवर भी हाथ लगाने से कतराते हैं, मालकान खुद भी गर्मियों में खुद कच्छा पहनते हैं और वो एंजॉय भी करते हैं, गाड़ी भी धो लेते हैं। ठीक है, सर्दियों में गर्मियों में नॉर्मल 20-25 गाड़ियाँ, 30 आ गई, 40 आ गई, बस यही रेशो होती है। गाड़ी गंदी से गंदी भी हो ना, 200 लीटर से ऊपर पानी नहीं लगता। हम 70% रिसाइकल प्लांट वाला पानी यूज़ करते हैं। रिसाइकल प्लांट लगाने पे तकरीबन 4 लाख रुपए खर्चा आता है। ठीक है, उसके बाद 30% जो है पानी हम फ्रेश लगाते हैं। पहले गाड़ी जब हमारे पास आती है तो मिट्टी वगैरह लगी होती है, पानी का ज़्यादा यूज़ होता है, तब हम रिसाइकल वाला पानी यूज़ करते हैं और दोबारा शैम्पू वगैरह लगाने के बाद फ्रेश पानी से गाड़ी को धो देते हैं। कस्टमर भी मुतमिन हो जाता है और पानी की भी बचत हो जाती है। ये लोगों के ना इस्तेमाल पे है, उनकी फिटनेस रखने के हिसाब से है। कुछ लोग तो डेली बेसिस पे कहते हैं, गारे में कीचड़ में गाड़ी गुजार के लेके आ जाते हैं कि जी ये गंदी हो गई है। कुछ लोग 2-2 महीने नहीं आते हमारे पास। ठीक है, बाकी मैं गवर्नमेंट पंजाब को एक मशवरा दूंगा कि लाहौर को अल्लाह ताला ने ये नहर का जो सीन है ना, ये बड़ी एक नेमत है। अगर इसके राउंड बाउंड दाएं बाएं सर्विस स्टेशन लगाए जाएं, नहर से ही पानी हटाया जाए, नहर में ही दोबारा डाल जाए, तो इससे काफ़ी बचत होगी। पानी आपको पता है कि बड़ी अहम जो एक सीजन के बाद वेरी इंपॉर्टेंट जो थिंग है वो हमारे पास पानी है। तो ये सर्विस स्टेशन पे लोग जो पानी इतना ज़ाया कर रहे होते हैं और लोगों ने रिसाइकलिंग प्लांट नहीं लगाए हुए, अगर लगाए तो उनको वो ऑपरेट नहीं करते, इससे पानी वो ज़ाया हो रहा होता है। इसीलिए गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने और मैंने हाई कोर्ट की तरफ से ऑर्डर है कि किसी भी सर्विस स्टेशन पे रिसाइकलिंग प्लांट के बगैर हम गाड़ी वॉश नहीं करेंगे और उनको हम सील करेंगे और जुर्माने करेंगे। तो वे देखते हैं कि यहाँ पे जो सर्विस स्टेशन है, इनका रिसाइकलिंग प्लांट लगा हुआ है कि नहीं लगा हुआ। अब बहुत से लोगों ने लगाया हुआ है लेकिन डिस्कनेक्ट करके रखा हुआ है, मतलब शो पीस बना के रखा हुआ है। और दूसरा, इसके बाद अगर वो किसी ने लगाया हुआ है तो उसको चला नहीं रहे ड्यू टू वो बिलिंग की वजह से। और तीसरे नंबर पे ये है कि लोग इनको ना प्रॉपर हौदियाँ साफ़ नहीं करते, स्लज नहीं निकालते और इनको बंद करके रखा होता है। घरों में गाड़ी धोने पे भी 10,000 जो है ना वो हाई कोर्ट ने जुर्माना आयद कर दिया है। और अब हमारे जो नई फोर्स आई है, ये ग्रीन लाइट्स वाले, ये अब हर जगह पे जाएंगे, हर घर जाएंगे और जहाँ पे भी गाड़ी वाश हो रही होगी उनको फाइन करेंगे। वाटर रिसाइकलिंग प्लांट नस्ब न करने वाले 2,557 स्टेशनों को नोटिस जारी, जबकि 322 स्टेशन बंद करके 6 लाख रुपए से ज़ायद जुर्माने किए गए हैं, जबकि 646 कार वाशिंग स्टेशनों पर वाटर रिसाइकलिंग सिस्टम नस्ब किए गए हैं। पानी ना सिर्फ हमारी बल्कि हमारी आने वाली नस्लों की बका का मसला भी है। पानी का ज़िया रोकने के लिए हमें और आप सबको मिलकर अपना किरदार अदा करना होगा। गाड़ियाँ धोने का मामला हो, वाशरूम में पानी का इस्तेमाल हो या फिर किचन और गार्डनिंग में पानी का इस्तेमाल हो, हर जगह पर पानी के इस्तेमाल में एहतियात बरतनी हो।